प्री हिस्टोरिक एनिमल्स खतरनाक और डरावने हुआ करते थे। आज से करीब 10,000 साल पहले पृथ्वी पर एक ऐसा दानव रहता था जिसके बारे में जानकर आपको दहशत का अनुभव होगा। वीडियो को अंत तक देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हिस्ट्री में एक ऐसा राक्षस था जिसे हम टेरर बर्ड के नाम से जानते हैं। 30 फीट की लंबाई के साथ यह 50 kmph की रफ्तार से दौड़ सकता था। इसके घुमावदार चोंच और नुकीले पंजे हुआ करते थे जिससे यह अपने शिकार और शिकारी दोनों का काम तमाम कर दिया करता था। यह अधिकांश मैमल्स को खाया करता था। यह उड़ नहीं सकता था किंतु दौड़ते हुए 5 मीटर लंबी छलांग लगा सकता था जिसकी मदद से यह अपने शिकार को दबोच लिया करता था। आज तो यह विलुप्त हो चुका है, लेकिन हिस्ट्री में ऐसे ही अनेकों राक्षस हैं जिनके बारे में यदि आप जानना चाहते हैं तो कमेंट करिए।